नमस्ते दोस्तों मार्बल फ्लोरिंग जितेंद्र शर्मा में आपका स्वागत है दोस्तों देखिए आज के वीडियो में आपको छोटी साइज होती है प्लॉट की उसके घर के डिजाइन आपको इस वीडियो में बताऊंगा और हमारे साथ में है पवन डिजाइन से पवन जी नमस्ते पवन जी नमस्ते पवन जी सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन दीजिए आप मैं आर्किटेक्ट पवन त्रिवेदी पवन त्रिवेदी डिजाइन से दोस्तों ये आप उदयपुर से बिलोंग कर रहे हैं और पवन जी ये जो हम घर का विजिट करेंगे ये प्लॉट की क्या साइज रहेगी तो बेसिकली प्लॉट तो पूरा 25 बाई 180 का था हाँ। तो आगे गवर्नमेंट का शोरूम जिसका आपने वीडियो बनाया हाँ। और तीन भाइयों के मकान बने हाँ। तो वो दो तो 48 सोलह पे बने हाँ। और ये जो है पच्चीस बेसिकली क्लाइंट का मोटो यह था कि तीनों के स्क्वायर फीट बराबर स्क्वा अच्छा पच्चीस छत्तीस जी अगर हम मोटा मोटे देखें तो पच्चीस पैतीस का हो गया जी जी तो देखिए ये डोर से चालू करते हैं तो पहुंचे डोर के बारे में कुछ जानकारी दीजिए इस ये डोर सर वो उसमें दूसरे मकान में डबल लिफ्ट है सिंगल लिफ्ट है और ये मोटा मोटी वो सिंगल यूफ है तो मोटा मोटी अप्रॉक्सीमेट वही अस्सी पच्चासी हजार इसका हाँ कि बाहर जाली वाले गेट के साथ इसका ये दोनों दरवाजे ना जी ये देखिए दोस्तों अगर दोनों दरवाजे आप बनवाते हैं तो आपको प्राइस का भी आइडिया हो जाएगा ये इन दोनों की प्राइस आप पवन जी बता रहे हैं और देखिए अंदर घुसते ही ये, ये लिविंग एरिया ये ड्राइंग रूम ड्राइंग और ड्राइंग में देखिए ये टीवी कैबिनेट का आप डिजाइन देखिए सर ये टीवी कैबिनेट ने आपने क्या क्या यूज़ किया है सर ये पीछे तो माइका है हमारी हाँ आर्टिफिशियल माइका और ये प्यू करवाया हमने व्हाइट कलर पे और वो हमारे पीवीसी पी वी सी लुअर्स कलर का नीचे प्यू है और हाँ। विनियर लगा हुआ है ये व्हाइट कलर का प्यू प्यू है और सर ये ये जो हम देख रहे हैं सीलिंग में ये सीलिंग में क्या कर रखा है आपने सीलिंग में सर विनियर है ग्रुप के साथ है और रोशनी के लिए आपने ये जो दिया कंसेप्ट जी ये इसके बारे में थोड़ा बताइए ये सर अनिमन पंक्चर किए हैं हमने और उसमें हमने टेराकोटा पैनल्स यूज किए हैं ग्लास के साथ हाँ हाँ

ये और ये किचन जी दोस्तों तो लाइटिंग का प्रॉब्लम है हाँ देखिए ये किचन में अपने ये कलर जी सर ये ओशियन ग्रीन के लिए था, एक टॉल यूनिट है हाँ और ये भी अप्रॉक्सीमेटली एक सवा लाख रुपए इसका भी किचन का खर्चा आता है सवा लाख रुपए फर्नीचर का ना जी सर और ये सीलिंग देखिए दोस्तों सीलिंग ये फर्नीचर वर्नीचर देखिए सवा लाख का इसमें खर्च आता है और

मेटल यूज किया है सर ये वार्ड्रोब में वाइट माइका यूज़ करिए हमने हाँ और ये जो आप जिसमें फोटो में देख रहे ये तो हमारा पीयू बना हुआ है हाँ और पीछे की तरफ हमने ये वुडन के लुअर्स यूज़ करे हैं अच्छा वुडन के लुअर्स जी सर अगर अपन एक बेडरूम में इंटीरियर डिजाइन करवाना चाहें तो उसमें लगभग कितना खर्चा आ जाता है सर खर्चे का अप्रोक्सीमेटली ये है कि सर तीन लाख से पाँच लाख तक कोई भी है यहाँ पर अगर एक बेडरूम बनाना टीवी यूनिट बेड हाँ अपना सीलिंग विलिंग सर तो तीन से पाँच लाख का एक खर्चा आता है एक बेडरूम में एक बेडरूम छोटे बजट के मकान में हाँ बड़े में तो कोई एंड नहीं है इसका तो आइए दोस्तों अब मैं सीढ़ी का दोस्तों देखिए आज करंट की प्रॉब्लम है बाकी इसमें एल लाइट का कनेक्शन है ये देखिए पवन जी जो झूमर देख रहे हैं जी इसके बारे में बताइए थोड़ा झूमर हमने अहमदाबाद से परचेज किया था हाँ। के साथ ये देखिए कितना कॉस्ट आया होगा सर इसको खरीदने सर ये वही पंद्रह हज़ार का झूमर है पंद्रह हज़ार का झूमर है देखिए दोस्तों यहाँ पे दो बेडरूम है एक बेडरूम ये है इसमें इंटीरियर नहीं करवाया सर नहीं सर इनमें दोनों में ऊपर वाले फर्स्ट फ्लोर पे इंटीरियर अभी हॉल्ड पे रखा है हाँ देखिए दोस्तों इसमें इंटीरियर काम नहीं हुआ है और ये तो रेडीमेड बेड है सर ये देखिए पूरा और ये टेरेस पे जाने के लिए सीढ़ियां हैं और ये बाथरूम का डिज़ाइन ये देखिए बाथरूम का डिजाइन देखिए दोस्तों आइए आप नीचे एक और मैं कुछ दिखाता हूँ ये देखिए पूरा ग्लास का रेलिंग यहाँ से कट रहे है देखे देखते हैं इसका लुक देखिए और हमारे राजस्थान में ये पूरा ग्रेनेड का फैमी बनाते हैं ये देखिए पूरा और मिलाता हूँ थोड़ा एक फीडबैक लेते हैं आइए बोलो मैम ये बताइए आपका इंटीरियर का काम किसने किया पवन जी ने पवन जी देखिए पवन जी का तो इनके काम की कुछ विशेषता बताइए अगर कुछ माइनस पॉइंट है तो भी बताइए मेन बात तो ये बताना चाहूँगी मैं हमारे पवन जी जो है हाँ। हमारे घर के मेंबर जैसे ही है मतलब हाँ। ही वो लगते ही नहीं बाहर के घर जैसे लगते हैं व्यावहारिक है इनकी सब अच्छे जो आपके साथ में इनका कमिटमेंट हुआ होगा ड्राइंग का बहुत अच्छे हम बोलते हैं ये नहीं करनी है हमको हाँ। दूसरी बार समझा दो गुस्सा हाँ। नहीं करते समझा देते मतलब इन सौविक में बहुत अच्छे हैं इंसान है यूँ भी समझाते ये ऐसे करो तो ऐसा होता है यहाँ मतलब ऐसे सब कुछ समझाते हैं अगर मैं आपको बोलूँ दस में से आपको नंबर देने तो आप कितने देंगे मैं में से दस ही दूंगी दूँगी में से दस देखिए दोस्तों ये होती है काम की क्वालिटी और व्यवहार पवन जी का अगर आपको भी इंटीरियर की कहीं पे भी आपको जरूरत है तो मैं डिशेशन में पूरा ये आपको बायोडाटा दूंगा, वहाँ पे आप कॉन्टैक्ट करके बात कर सकते हैं धन्यवाद